तो बच्चों, ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो देखो एक मिनी ट्रैक्टर है और देखो इसके पीछे बहुत बड़ी ट्रॉली देखो एक जुड़ी हुई है। और ये क्या बच्चों, ये देखो यहाँ पर भी मिनी ट्रैक्टर और इसके पीछे भी ट्रॉली है। देखो यहाँ पर तो ट्रैक्टरों की लाइन लगी हुई है। और ये क्या बच्चों, ये देखो एक और ट्रैक्टर और इसके पीछे भी ट्रॉली है। आज ये सभी ट्रैक्टर ट्रॉली कहाँ जा रहे हैं? चलो बच्चों, देखना पड़ेगा ये ट्रैक्टर ट्रॉली कहाँ जाएंगे। चलो लेकर चलेंगे। चलो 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 धीरे धीरे। ये देखो सभी ट्रैक्टर और ट्रॉलियां जाएंगे। चलो चलो। अरे ये क्या बच्चों, यहाँ पर तो पानी है। लगता है ये सभी ट्रैक्टर ट्रॉली पानी में जाने वाले हैं। चलो चलो धीरे धीरे। ये देखो बच्चों, ये देखो ये ट्रैक्टर ट्रॉली पानी में चले गए। बहुत बढ़िया। लेकिन इनको बाहर निकालेंगे, यहाँ से इस तरह बाहर से निकालेंगे। चलो चलो धीरे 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 धीरे। ये देखो, वाह, हमने सभी ट्रैक्टर ट्रॉली बाहर निकाल लिए हैं। आ जाओ धीरे धीरे। ये देखो सभी धुल कर आ गए और इनको बच्चों लेकर चलते हैं खेत से सरसों लेने के लिए। चलो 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 लेकर चलते हैं। चलो चलो धीरे धीरे। चलो चलो। ये देखो, बहुत बढ़िया। चलो चलो इधर साइड को लेकर चलते हैं सरसों के खेत के पास और तीनों ट्रैक्टर ट्रॉलियों में सरसों लोड करेंगे। चलो चलो आ जाओ। ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो सरसों का खेत है। आज सरसों देखो, आज ट्रैक्टर ट्रॉलियों में लोड कर कर ले जाएंगे। पहले देखो इस ट्रैक्टर की बारी है। चलो इसकी ट्रॉली में हम सरसों लोड करेंगे। चलो आ जाओ धीरे धीरे, आगे आ जाओ। बहुत अच्छे। और चलो इसमें लोड कर देते हैं सरसों। चलो सरसों तोड़ेंगे। ये देखो बच्चों, ये देखो इस वाली ट्रॉली में तो सरसों आ गई। ये देखो ट्रॉली ऊपर तक भर गई। चलो बच्चों देखो, अब है दूसरे ट्रैक्टर की बारी। चलो अब इसकी ट्रॉली में लोड करेंगे। ये देखो बच्चों, आप इस ट्रॉली में लोड करेंगे। बहुत बढ़िया। देखो ये ट्रॉली भी भर चुकी है सरसों के पेड़ से। और ये देखो अगला नंबर है इस वाले ट्रैक्टर का। चलो इसकी ट्रॉली तो अभी खाली है। चलो इसमें भी लोड करते हैं। ये देखो बच्चों, आप इस वाली ट्रॉली में भी लोड कर देंगे। ये देखो बच्चों, इसमें भी सरसों लोड हो चुकी है। इस वाली ट्रॉली में भी सभी ट्रॉलियां भर चुकी हैं और ये वाला ट्रैक्टर सभी को लेकर चला जाएगा अपने साथ शहर को धीरे धीरे। चलो चलो। ये देखो बच्चों, सभी ट्रैक्टर यहाँ से चले गए सरसों लेकर के।